हिमाचल प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से पहले ही आंधी तूफान ने लोगों को डरा कर रख दिया। कल रात तक हिमाचल के कई क्षेत्रों में अंधड़ का व्यापक असर दिखा। 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही तेज हवाओं में मकानों की छत से चद्दरें उड़ गई और कई घरों के शीशे भी टूटे। मौसम विभाग के वरिष्ठ वैज्ञानिक शोभित कटियार ने कहा कि अगले 48 घंटों में राज्य भर में मौसम ज्यादातर साफ रहेगा। हालांकि 18 अप्रैल की दोपहर से 21 अप्रैल की सुबह तक हिमाचल प्रदेश में एक बहुत सक्रिय पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव की उम्मीद है। 18 और 19 अप्रैल को चंबा, कांगड़ा, कुल्लू और मंडी जिलों के ऊंचे क्षेत्रों में भारी बारिश की संभावना है। कुछ क्षेत्रों में 6 से 12 सेंटीमीटर के बीच बारिश हो सकती है। इस वजह से 18 व 19 अप्रैल को कई जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है।